सीमेंट का तो कल्याण हो गया। सुबह से हुई हुई है बारिश, इसका मतलब सुबह से हाल खराब है। 7 बजे से हुई थी, सुबह 6:30 बजे से 6:30 और वो कम से कम 12-1 बजे तो 3 घंटे तक खूब बरसा है। बहुत तेज बारिश है। मेरा रास्ता यही, मैं नहीं जा रहा आगे। सही कह रहे हैं आप। 3 घंटे में ये हाल है और कहीं पूरे दिन होगा तो क्या हाल है। पूरा हाल है हमारे वहाँ सेक्टर 5 में जो नीचे घर हैं सबके घरों में पानी भर